नमो लोये सौरियंताणम नमो लोये सौदानम नमो लोये सौवायरियाम नमो लोये सौजयानम नमो लोये सौ त्रिकालवती सावनम ओंकार मिंदु संयुक्त नित्यं जयंती योगिन कामद मोक्षदं श्री ओंकाराय नमो नमः मंगलम भगवान मंगलम गौतमी मंगलम कुंकुंडारी उजेन्द्र मोक्ष मंगल नमः समर्पणाय प्रवचन सार भगवान कुंकुंदाचार्य रचित प्रवचन सार तथा भगवान अमृतचंद्राचार्य रचित प्रवचन सार नी टीका तत्व प्रदीपिका अने जयसेन आचार्य भगवान रचित प्रवचन सार नी टीका तात्पर्य वृत्ति एनो स्वाध्याय अपने पूज्य गुरुदेव ना प्रवचन द्वारा कर रहा छे। એમાં 228 ગાથા સુધી સ્વાધ્યાય પૂરો કર્યો છે। ચરણાનો યોગ સૂચક ચુલિકા ત્રીજો અધિકાર એની ગાથા 229 થી આજે સ્વાધ્યાય શરૂ કરીએ છીએ। 229 ની ગાથા ના ઉપોદ્ઘાતમાં કહે છે, હવે યુક્ત આહારનું સ્વરૂપ વિસ્તારથી ઉપદેશે છે। યુક્ત આહાર સંબંધીની બે ગાથાઓની અંદર વાત આવી અને હવે એમાં જ આગળ કહે છે કે યુક્ત આહાર નું સ્વરૂપ વિસ્તારથી ઉપદેશે છે। શ્રમણને મુનિને યુક્ત આહાર હોય છે અને એ યુક્ત આહાર કઈ રીતે છે એની વિસ્તારથી વાત 229ની ગાથામાં કરે છે। તો સંસ્કૃતમાં આપણે ગાથા લઈએ। એકહ ખલુ સ્વભક્ત અપ્રતિ पूर्णोदरो यथा लब्धः परीक्षा चरणेन दीवान हर्षापेक्षो न मधुमाश। गुजरातीमां गाथा छे। आहार थी एक गुणोदर ने यथा उपलब्ध छे, भिक्षा वड़े दिवसे रसेच्छाहीन वण मधुमाश छे। गाथाना अनुवार्थमां कहे छे કે ખલુ સ્વભક્ત એકહ, ખરેખર તે આહાર એક વખત અપ્રતિપૂર્ણોદર એટલે ઉણોદર, પેટ ભરીને નહીં ઉણોદર, યથા લબ્ધ યથા લબ્ધ જેવો મળે તેવો, ભિક્ષાચરણે ન ભિક્ષાચરણથી, દિવા ન રસાપેક્ષા દિવસે રસની અપેક્ષા વિનાનો, અને ન મધુમાસ મધમાસ રહિત હોય છે। કેવો છે આહાર? યુક્ત આહાર કેવો હોય છે? તો કે ખરેખર તે આહાર એક વખત ઉણોદર યથાલબ્ધ એટલે જેવો મળે તેવો, જેવો મળે તેવો પણ શુદ્ધ હોય, ગમે તેવો નહીં, અને ભિક્ષાચરણથી દિવસે રસની અપેક્ષા વિનાનો અને મધ માસ રહિત હોય છે। ટીકામાં એનો ઘણો વિસ્તાર કરવામાં આવ્યો છે। કહે છે કે એક વખત આહાર એ જ યુક્ત આહાર છે। મુનિને એક જ વખત આહાર હોય છે અને એ પણ ઉભા ઉભા હોય છે, કારણ કે તેટલાથી જ શ્રામણ્ય પર્યાયના સહકારી કારણભૂત શરીર ટકે છે। સહકારી કારણ શરીરને કહેવામાં આવ્યું મુનિ દશાનું, શ્રામણ્ય પર્યાયના સહકારી કારણ તરીકે શરીરને કહ્યું, તો શરીરને ટકાવી રાખવું એ વાત તો બરાબર છે, પણ શરીરને ટકાવી રાખવા માટે કેટલો આહાર જોઈએ? તો કે છે કે એક વખત આહાર જ, એકથી વધારે વખત આહાર તો યુક્ત આહાર નથી, એમ નીચે પ્રમાણે બે પ્રકારે સિદ્ધ થાય છે। પહેલી વાત કે એક વખત આહારના બદલે અનેક વખત આહાર લઈએ તો, તો કે છે કે અનેક વખત આહાર તો શરીરના અનુરાગથી સેવવામાં આવતો હોવાથી એક કરતા વધુ વખત શુક્ર આહાર લેવાનું થાય છે। તો કે શરીર પ્રત્યેનો અનુરાગ, શરીર પ્રત્યેનો રાગ, એટલે કે છે કે અનેક વખત આહાર તો શરીરના અનુરાગથી સેવવામાં આવતો હોવાથી અત્યંતપણે હિંસાયતન કરવામાં આવતો થકો, હિંસાયતન એટલે હિંસાનું સ્થાન, એકથી વધારે વખત આહાર કરવામાં
શરીર નો અનુરાગ હોય છે તેથી તે આહાર અત્યંતપણે હિંસાનું સ્થાન બને છે કારણ કે શરીરનો અનુરાગ તે જ સ્વ હિંસા છે એટલે એ હિંસાયતન કરવામાં આવતો થકો યુક્ત યુક્ત એટલે યોગ્ય નથી અનેક વખત આહાર આ રીતે યોગ્ય નથી અર્થાત તે યુક્ત આહાર નથી વળી બીજી વાત કરે છે કે અનેક વખત આહારનો સેવનાર શરીરના અનુરાગ વડે સેવનારો હોવાથી તે આહાર યુક્તનો એટલે યોગીનો નથી અર્થાત તે યુક્ત આહાર નથી હવે અણોદરીની વાત કરે છે અપૂર્ણોદર આહાર એટલે ઉદર પૂરેપૂરું ભરાય એ રીતે હોતો નથી પેટ ભરીને આહાર ન હોય એટલે અહીંયા કહે છે કે અપૂર્ણોદર એટલે પેટ ભરીને નહીં એવો ઉણોદર તો એવો ઉણોદર આહાર આપણે ઉણોદરી તપ કહીએ છીએ અપૂર્ણોદર આહાર તે જ યુક્ત આહાર છે કારણ કે તે જ પ્રતિહત યોગ વિનાનો છે એટલે કે પૂર્ણોદર આહાર યુક્ત આહાર નથી પેટ ભરીને ખાવું એ યુક્ત આહાર નથી એમ નીચે પ્રમાણે બે પ્રકારે સિદ્ધ થાય છે અહીંયા એક વાત લીધી કે કારણ કે પ્રતિહત યોગ વિનાનો છે પ્રતિહત યોગ વિનાનો છે એટલે પ્રતિહત એટલે હણાયેલ નષ્ટ રોકાયેલ વિઘ્ન પામેલ રોકાયેલ વિઘ્ન પામેલ આપણે અહત અપ્રતિહત ભાવે આપણે વિકાસ કરીએ છીએ એ વાત આપણે ઘણી વાર આવી ગઈ છે અપ્રતિહત ભાવે આપણે આપણો પુરુષાર્થ કરીએ છીએ એ બધી વાત આવે છે ને તો અહીંયા અપ્રતિહત ને બદલે પ્રતિહત પ્રતિહત એટલે હણાયેલ નષ્ટ રોકાયેલ વિઘ્ન પામેલ એવો અને યોગ એટલે આત્મ સ્વભાવમાં જોડાણ તો એની અહીંયા વાત કરે છે કે અપ્રતિહત યોગ વિનાનો એટલે હણાયેલ એવા યોગ વિનાનો હણાયેલ એવા યોગ વિનાનો છે એટલે કે પૂર્ણોદર આહાર યુક્ત નથી એમ નીચે પ્રમાણે બે પ્રકારે સિદ્ધ થાય છે પહેલું પૂર્ણોદર આહાર એટલે કે પેટ ભરીને આહાર લેવો તે પ્રતિહત યોગ વાળો હોવાથી અણાયેલ યોગ વાળો હોવાથી કિંચિત હિંસાયતન બનતો થકો યુક્ત નથી યોગ્ય નથી અને બીજું પૂર્ણોદર આહાર કરનાર પ્રતિહત યોગ વાળો હોવાથી તે આહાર યુક્તનો યોગીનો આહાર નથી અને આગળ પણ કહે છે કે યથાલબ્ધ આહાર જો અહીંયા જે વાત કરવામાં આવી યુક્ત આહાર સંબંધીની એમાં એક પછી એક વાત આગળ ને આગળ લેતા જાય છે આપણે અહીંયા જે વાત લીધી કે આહાર જે છે તે એક વખત હોય છે ઉણોદર આહાર હોય છે યથાલબ્ધ એટલે જેવો મળે તેવો અને ભિક્ષાચરણથી દિવસે અને રસની અપેક્ષા વિનાનો અને મધમાસ રહિત તો એ બધાની વાત અહીંયા એક પછી એક લેવામાં આવી છે તો હવે યથાલબ્ધ આહાર એટલે જેવો છે તેવો શુદ્ધ હોય તો યથાલબ્ધ આહાર તે જ યુક્ત આહાર છે કારણ કે તે જ આહાર વિશેષ પ્રિયતા સ્વરૂપ અનુરાગથી શૂન્ય છે જે મળે તે એટલે કે આપણને જે ઈચ્છા થાય તેવું એ એવો આહાર નહીં જે ભાવે છે ગમે છે જેની રુચિ થાય છે એમ આહાર નહીં પણ જે છે તે પણ શુદ્ધ હોય પણ જે મળે છે તે આહાર જે ઈચ્છાપૂર્વકનો આહાર હોય છે એ વિશેષ પ્રિયતા સ્વરૂપ અનુરાગથી એવો આહાર હોય છે અને અહીંયા તો યથાલબ્ધ આહાર કયો એટલે એ યુક્ત આહાર છે કારણ કે એ આહાર એ રુચિપૂર્વક ઈચ્છાપૂર્વક એટલે વિશેષ પ્રિયતા સ્વરૂપ અનુરાગથી શૂન્ય છે એવા રાગ રહિત છે પહેલું એમાં કહે છે કે અયથાલબ્ધ આહાર એટલે યથાલબ્ધ આહાર નથી તેને અયથાલબ્ધ આહાર કરે એટલે જેવો મળે તેવો નહીં પણ પોતાની પસંદગીનો સ્વેચ્છાલબ્ધ આહાર એટલે અયથાલબ્ધ આહાર કહેવાય પોતાની ઈચ્છાપૂર્વકનો પસંદગીનો આહાર એટલે એ અયથાલબ્ધ આહાર તો કહે છે કે અયથાલબ્ધ આહાર તો વિશેષ પ્રિયતા સ્વરૂપ
अनुराग वड़े सेववामां आवतो होवाथी अत्यंतपणे हिंसायतन करवामां आवतो थको योग्य नथी युक्त नथी। केटलो बधो गृद्धिनो भाव होय, आवू खावू आवू खावू तेवू खावू, रोज जुदू जुदू खावू, एकनी एक वस्तु बे टन तो खवाय, पाछा एम कहता होय केटलाक तो सवारे खाधु ये पाछू सांजे खावानू, एम गुस्सो आवी जाय, काले खाधु तो ये ज आजे खावानू, गुस्सो आवी जाय। हवा वर्तमान में तो आवा केटलाय अहिया शू कहे छे, अहिया तो एम कहे छे के विशेष प्रियता स्वरूप अनुराग वड़े जे सेवामां आवतो आहार जे छे एने कारणे तो घणा पापना बंद पड़े छे, ए हिंसायतन छे, अने एवो आहार मुनि ने तो होय नहीं। बीजु कारण पण कहे छे साथे ने साथे के अयथा लब्ध आहार नो सेवनार विशेष प्रियता स्वरूप अनुराग वड़े सेवनारो होवाथी ते आहार योगी नो नथी, ये युक्त आहार नथी। एना पछी भिक्षाचरण नी वात करे छे तो भिक्षाचरण थी आहार तेज युक्त आहार छे, कारण के तेज आरंभ शून्य छे, आरंभ रहित नो आहार छे। એમાં બે વાત કરે છે, પહેલી વાત એ કે અભિક્ષાચરણથી એટલે ભિક્ષાચરણ સિવાયનો જે આહાર તેમાં તો આરંભનો સંભવ હોવાને લીધે હિંસાયતનનું પ્રસિદ્ધ હોવાથી તે આહાર યુક્ત નથી। અભિક્ષાચરણ એટલે ભિક્ષાચરણ સિવાયનો, ભિક્ષાથી લેવામાં આવતો જે આહાર છે એટલે જે આપણે આહારદાન આપીએ છીએ મુનિને, એ મુનિ આહાર ગ્રહણ કરે છે, એના સ્થાને એમને માટે બનાવવામાં આવે એટલે એ ભિક્ષા તરીકે એ આહાર આહારદાન લે નહીં, અને એને માટે એને બદલે આહાર એ બનાવે અથવા તો બનાવડાવે, તો એ શું કહેવાય અભિક્ષાચરણ। તો ભિક્ષાચરણ સિવાયનો જે આહાર તેમાં તો આરંભનો સંભવ હોવાને લીધે, આરંભ થાય ને આહાર બનાવવાનો તો એને લીધે એમાં તો હિંસા થાય છે, એટલે હિંસાયતનનું પ્રસિદ્ધ હિંસાયતન પણ એમાં તો પ્રસિદ્ધ છે, દેખીતી જ હિંસા છે, એટલે એ આહાર મુનિને યુક્ત નથી યોગ્ય નથી। અને વળી એવા આહારના સેવનમાં સેવનારની અંતરંગ અશુદ્ધિ વ્યક્ત પ્રગટ હોવાથી એ આહાર યોગીનો નથી, એ યુક્તનો આહાર નથી। પછી દિવસે આહાર એટલે રાત્રે ન હોય અને એક જ વખત હોય અને એ પણ દિવસે, તો કહે છે કે દિવસે આહાર તે જ યુક્ત આહાર છે, કારણ કે તે જ સમ્યક બરાબર જોઈ શકાય છે। અદિવસે એટલે દિવસ સિવાયના વખતમાં આહાર તો સમ્યક જોઈ શકાતો નથી, તેથી તેને હિંસાયત પણ અનિવાર્ય હોવાથી એટલે કે નિવારી શકાતું નથી, આહાર સંપૂર્ણપણે સ્પષ્ટપણે સમ્યકપણે જોઈ શકાતો નથી, તેથી એમાં હિંસા થવાની શક્યતાઓ રહે છે, અને એવી હિંસા નિવારી શકાય નહીં, એટલે કે છે કે તેને હિંસાયત પણ અનિવાર્ય હોવાથી તે આહાર યોગ્ય નથી યુક્ત નથી। અને બીજું કહે છે કે એવા આહારના સેવનમાં અંતરંગ અશુદ્ધિ વ્યક્ત હોવાથી તે આહાર યુક્તનો યોગીનો નથી, અંતરંગ અશુદ્ધિ વ્યક્ત છે, આ દિવસના બદલે બીજે સમયે જે આહાર લેવાનો જે વિકલ્પ જે છે એવો ભાવ જે થવો એ તો અંતરંગ અશુદ્ધિ દર્શાવનારો છે, એમાં તો અંતરંગ અશુદ્ધિ વ્યક્ત થાય છે એટલે એને શુદ્ધિ નથી અંતરંગ, એમ જ એનો તો અર્થ થાય છે। હવે રસની અપેક્ષાથી આહારની વાત કરે છે, રસની અપેક્ષા વિનાનો આહાર હોય મુનિને તો હોય, અને એ જ આહાર યુક્ત આહાર કહેવાય, કોઈ પ્રકારના રસ નહીં સ્વાદ નહીં સ્વાદિષ્ટ આહાર એમ નહીં, કારણ કે તે જ અંતરંગ શુદ્ધિથી સુંદર છે। શું જે રસની અપેક્ષા વિનાનો આહાર જે છે તે જ ખરેખર એ અંતરંગ શુદ્ધિથી સુંદર છે, તેથી તે યુક્ત આહાર છે। એમાં પહેલું કહે છે કે રસની અપેક્ષા વાળો આહાર તો અંતરંગ અશુદ્ધિ વડે અત્યંતપણે હિંસાયતન
કરવામાં આવતો થકો યુક્ત નથી, યોગ્ય નથી. રસની અપેક્ષા જીભના ચટાકા રસ પડે ભાવે એવું. અને એ સિવાય બીજા બધા કેટલાય રસ, આમ કે જેમ કે ફ્રૂટના રસ વગેરે, કે કોઈક એવા ઘીના કે એવા રસ, કે એવા બધા જે રસો, જે રસ એવો આહાર એ આહાર મુનિને હોતો નથી. વળી બીજું કહે છે કે તેનો સેવનાર, એવા રસની અપેક્ષા વાળો આહાર જે, એનો સેવનાર અંતરંગ શુદ્ધિ વડે સેવનારો હોવાથી તે આહાર યોગીનો નથી, યુક્તનો નથી. અને છેલ્લું, મદ માંસ રહિત આહાર તે જ યુક્ત આહાર છે. મુનિને તો આ હોતું જ નથી, મદ પણ ન હોય એની અંદર. કોઈ રીતે આપણે મધનો પ્રયોગ તો કરતા જ નથી, કોઈ જગ્યાએ મધનો ઉપયોગ જૈનને હોય નહીં, માંસની તો વાત જ નથી. કોઈ પણ પ્રાણીજન્ય એવા, એ માંસ હોય કે માછલી હોય કે એ સી ફૂડ હોય કે ઈંડા હોય, કે એ તો બધું હોય જ નહીં. એ તો આપણે પહેલા સાત વ્યસનના ત્યાગમાં જ એ તો આવી જાય, અને મધ પણ એમાં જ આવી જાય છે. એટલે તો એ તો હોતું જ નથી. પણ એ પ્રકારે કોઈ પણ કાંઈ પણ હોય નહીં એટલે વાત કરે છે. મધ માંસ રહિત આહાર તે જ યુક્ત આહાર છે, કારણ કે તેને જ હિંસાયતનનો અભાવ છે. મધમાં સહિત આહાર તો હિંસાયતન હોવાથી યુક્ત યોગ્ય નથી. અને બીજું, એવા આહારના સેવનમાં અંતરંગ અશુદ્ધિ વ્યક્ત હોવાથી તે આહાર યુક્તનો, યોગીનો નથી. અને અહીંયા કહે છે કે અહીં મધમાસ હિંસાયતનનું ઉપલક્ષણ છે, તેથી મધમાસ રહિત આહાર યુક્ત છે એ કથન દ્વારા એમ સમજવું કે સમસ્ત હિંસાયતન શૂન્ય આહાર તે જ યુક્ત આહાર છે. એ રીતે આ 229મી ગાથા છે. આ ગાથા ઉપર પૂજ્ય ગુરુદેવ કાનજી સ્વામીએ જે વિસ્તાર કર્યો છે તે બધો આજે આપણે લઈએ છીએ. પ્રવચન સુધા ભાગ 9મો પાન નંબર 333 ઉપર અહીંયા સૌથી છેલ્લો પેરેગ્રાફ નીચે હવે 229મી ગાથા શરૂ કરે છે. એટલે અહીંયા ઉપોદગત ને વાંચતા ગુરુદેવ કહે છે કે અબ યુક્ત આહારકા, યુક્તાહારકા, અબ યુક્તાહાર કા સ્વરૂપ વિસ્તાર સે ઉપદેશ કરતે હૈ. તો ત્યાંથી શરૂ કરીને પૂજ્ય ગુરુદેવ આપણને સમજાવે છે. હવે ઉક્ત આહાર કા સ્વરૂપ વિસ્તાર સે ઉપદેશ કરતે હૈ. યુક્ત આહાર, વ્યાજબી આહાર કિસકો કહેના? લાવ દૂધ મસાલા પાત્ર ભર કેરીના રસ ને બટકા ને રોટી, દુપોર કો હોળી કોઈ મમરા ને શું ખવાયું? ઊંચો કહેવાય છે બપોરે કેવડા ઓર સાંજ તો ખીચડી કરી ને પાપડ, ખીચડી આજ હોય. અરે ભજીયા કપોડી, કપોડી કપોડી કપોડી, એ તો ભૂમિકા ભોગ હે, યોગિકા હે. ભોગી તો ભોગી હે, ભ્રષ્ટ હે, સાધુ નહી. અંકર કી દ્રષ્ટિ કા અનુભવ સહિત કી વિતરાગ પ્રવૃત્તિ કી બાત અંકલતી હૈ. આમ તો માયના મહિના અપવાદ ભી અનંતભાઈ કઈ કુછ સંબંધ હે નહી. એક વાર નહીં પણ સમ છોડ દિયા, દો દો મહિના કા સંસારા કર દિયા, સંસાર સમજે
अनुभव तो नहीं अपना आत्मा ज्ञानानंद स्वभाव का अनुभव होकर अंतर में राग रहित वितराग की दशा प्रणति में एक शरीर मात्र छूटते नहीं तो उसके में युक्त आहार निर्दोष आहार उसको लेते हैं उसकी व्याख्या विशेष करते हैं। एकम खलु संभतम अपरिपूर्ण उदरम जालदम शरणम दिखेन दिवा नरसाविकम मधुमसम संतु सत्य साथ में चुनने वाला कहाँ बस उगंत्री आहार कर उदर में यथा उपलब्ध थे भिक्षावरी दिवसे ऋषेताहीन मधुमात है। ભરતુરી પિંગળા રાણી છે ને તો પિંગળા રાણી તો અશોક ઓછી સાફ કરતી હતી આ તો માણું લાખ માવડા માં અધિપતિ तो उसकी रानी उसके हिसाब से थी तो उसको एक दिशा कर ऐसा अमर खो दिया दरबार को तो वो अमर खो दिया अपनी पत्नी को प्रेम उसका था वो अमर खो दिया पत्नी अशोकाओं को अशोका अमर खो दिया वेशा को वही वेशा देने को आई अरे आप फर्क क्या थे आपको तुमने तुमको दिया था मैं मेरे को नहीं स्त्री को आया खुला खुला मेरी स्त्री यदि उसने तो देखा नहीं कुछ जगत में देखा नहीं कुछ चले जाते गुरु कहते हैं अरे भरतुरी बाण लाख मावाड़ा ने चार जात तारी रानी ने चार जात इसको तुम पत्नी के तरीके हजारों वर्षा क्या करो वर्ष बाण रखते हार नहीं था दीक्षा साधु भैया जी सारा राज छोड़कर तो रोती थी बड़ी रोती रानी माता माता विहार करना हो मेरे को जो मिथ्या दृष्टिका हो अभी माता घर में आ रहा हूँ जो मेरी साधु निश्चिंकराई बाबानी जमा मेरी बाबानी जमा करी जाती है गुरु ये मेरे को फरमान किया है राजा ने कहते रोज राजा जी रसोई करूं जमता जाओ हे योगी को तो खीर बनाओ खीर बनाओ मारे को याद खाने की आप और छोड़ में रह गया हूँ तो आंखों जो हूँ बनाए महाराज योगी यार एक क्षण तो रहो मैं खीर बना दू खीर समझो दूध का दूसरी चीज तो जब बने नहीं अरे राम एक खीर भोजन का नहीं तैयार हो तो देने तुम्हें चलता दृष्टि तत्व की खबर में
ऐसा वैराग्य रानी माता तरीके महाराजा माता मन मको माता मेरा गुरु का हुक्म है रान पर जाकर आ ले तो मेरे से आ रहा नहीं मैं तो रुदन में अच्छा पीन जा रहा भी अपने लाल कहीं खो तो मैं तो चले जाता हूँ बड़ा वेरा का दिखा करते हैं नाटक में वो सब दिखाए ना हमको ओ वेरा दिखा तो तत्व दृष्टि बिना का ये वेरा समझ में आया ऐसा वैरागी तो बहुत होता है जीव जगत में वो तो नास्ती से हुआ आई तो अस्थि अपना आत्मा पूर्णा नंद खंडानंदों का पिंड का अस्तित्व का अनुभव करके राज का अभाव करते हैं उसको वैरागी कहने में आया तो कहते हैं उमंत उमंत ने एक बार आ रही युक्त आ रहा है भगवान अमृतचंद्र आचार्य हेमकुंड आचार्य का स्पष्टीकरण करते हैं परमेश्वर है आचार्य परमेश्वर है एक बार आ रही युक्त आ रहा है मुनि को भी एक बार आ गाड़ा में गाड़ा में मुंगन देते ना शरीर का गाड़ी चले तो कहते एक बार बस क्योंकि उतने से सामान्य पर्याय का सहकारी काम शरीर टिका रहते हैं देखो आया मुनि की वितराग दिशा में एक बार आर्ण का विकल्प ही आता है बस एक से अधिक बार आर्ण लेना स्वीकार नहीं याद भी आर देखो मुनि की दिशा भगवान का मार्ग में सर्वज्ञ परमेश्वर त्रिलोकनाथ का पंथ में ही मार्ग है विकराल दशा जहाँ प्रकट हुई संगम दर्शन पूर्वक ऐसा मुनि को एक बार शरीर को अहंकार निम्नलिखित दो प्रकार प्रसिद्ध होता है शरीर के अनुराग से ही अनेक बार आहार का सेवन किया जाता है देखो दो बार में तो शरीर का राग अनुराग प्रसिद्ध होता है मुनि को ना क्या होता नहीं समझ में आया इसलिए अत्यंत तया हिंसा यत्न किया जाता है ये तो हिंसा का स्थान है एक से अधिक बार आहार करने में शरीर का अनुराग होता है देखो ये अनुराग ही हिंसा हम कहते हैं इसी आहार अत्यंत हिंसा का स्थान होता है क्योंकि शरीर का अनुराग ही स्वयं का है पर हिंसा हो न हो कि संबंध देखो विराग मार्ग की अहिंसा अहिंसा बराबर शरीर को दूसरे बार आर करने का भाव और राग की हिंसा अपनी अहिंसा मुट जाती है राग तो कब खराब है तो मुनि को दो बार आर में अनुराग होता है विशेष इतना दशा को योग नहीं इतनी बार कोई एक जो आर ले माके दशा अभिप्राय भी है ऐसा नहीं है कहीं चावल उत्पन्न भाव है एक किला चावल एक किला दूध
3 kilo of brain, 3 kilo of milk of one, milk of mixed it up. It happened. यहाँ तो आत्मा भगवान स्वरूप परमेश्वर परम परिणाम स्वभाव उसका आश्रय लेकर सम्यक दर्शन हुआ है और उसका आश्रय मैं विकराल का उसका आश्रय से विकराल का विशेष प्रकट हुआ। ऐसी दशा में शरीर को एक बार बस दूसरी बार आल लेना और राग की प्रसिद्धि करते हैं। ये भूमिका से युग राग नहीं तो ये भूमिका रहती नहीं। आया तो का पुतला न आर का डंगला तो धीरा के घर में रख निकल हमारे में तो करियर कोई आते नहीं मना था धोने से डब्बो होता बड़ा पकवान पकवान मिष्ठान का तो साधु अब्बास भी आया लो मारा गया समाज पकवान है हमारे हो ही नहीं आवा पर फिर तो मना कर दूंगी थी आ जाओ मर जहाँ मुनिपना हूँ श्रद्धा की खबर नहीं है। मुनिपना कैसा है किसको कहते हैं कुसाधु को साधु माने तो मिथ्यात ने साधु को कुसाधु माने तो मिथ्या जैसा बोले थे अपन भान भाई आवे थे ना बोला पची मिथ्या अपना भगवान भाई बहुत खबर है आवे थे ना पंच ब्राह्मण पच्चीस मिथ्या साधु को साधु खबर मैं कुछ साधु किसका कहना साधु जय नारायण साधु कैसे हैं दो प्रकार से आपने अत्यंत या निशायतन देखो भाषा शरीर में एक बार हार संतों की विकराल दिशा में ऐसा होता है ये विकरालता में से दो बार हार करने का अनुराग विकराल की निशा होती है विकरालता क्या रहती एम बताते हैं इसमें अध्ययन होता है अर्थान युगताहर नहीं यानी युग आर कहने में युग का नाम आत्म स्वभाव में लगा हुआ युग भी सोचेगा अनेक बार आर का सेवन करने वाला शरीर अनुराग से सेवन करने वाला होता है उसके युग नहीं ऐसा शरीर का प्रेम करता है तो दूसरी बार आर करने का भाव स्वाद है मुनि पढ़ नहीं रहे कंदे अब जो है फिर भी जाते हैं सुंदर दर्शन मिले क्या है तब ठीक पड़े पड़ा साधु पढ़े नहीं रहे क्या कहा जी साधु पढ़ा नहीं क्या बहुत ठीक पड़े बराबर ठीक पड़े क्या साधु को कैसा होना चाहिए उसका निर्णय ज्ञान में आना चाहिए कि नहीं पहले क्वेश्चन भी खबर नहीं कहीं मेरे युवा हो मैं ऐसा पैसा करो लाओ पैसा करो संजय दर्शन किसको कहना उसकी पहचान होना चाहिए शायद चारित्र की दिशा किसको कहना उसकी भी पहचान होना चाहिए अपना संदूक में जाए फूल की श्रद्धा से वो कारण चारित्र की दिशा कैसे है उसको समझाते हैं शनि अनुराग से सेवन करने वाला होता है यह आयुक्त जगह नहीं
हाथों सोहा में लगा हुआ योगी का हार नहीं, देवार हार लेना, अरे दो बार पानी लेना, समझ में आया, वो योगी का हार नहीं। हा हा हा, हर शब्द जल पर आया हो, दो बार पानी, साधु तो क्या रह गया, तो पानी पर दो बार, समझ आया। मुनि के युग नहीं लायक मन के रहा नहीं, कोई कही तो तुम्हारा दिगंबर धर्म है वो मार गए हमारे। अरे भगवान दिगंबर धर्म इसे वस्तु में सवाल धर्म ही से मारू बात आया। नारद तो सर्वज्ञ परमेश्वर है, त्रिलोक नाथ है, ऐसा देखा है, ऐसा कहा है, ऐसा है, समझ में आया। मार्ग क्षेत्र में संतों का तो हुआ है, अभी हजार साधु हजार वो सब आस्थिति वाला है, बराबर अर्थांत वो युक्त नहीं। एक बात और अपूर्ण उद्यमी बात, उसमें साधु कैसा होना चाहिए और साधु मुक्ति का कारण मार्ग को साधते हैं तो उसको भोजन की विधि की रीत क्या है वो बताते हैं। दो घंटे इसमें चलते हैं, देखो पहले तो वो होते हैं साधु जो होते हैं तो अपना आनंद का अनुभव करके सीखे साधु होता है, आया तो चला गया है, ज्ञान ज्योति प्रकट हो गई है, जिसको चैतन्य मूर्ति आत्मा अनुभव में प्रकट हो गया है, आया आत्मा ज्ञानानंद परिपूर्ण शुद्ध आनंद, ऐसा भगवान ने देखा है, ऐसा ही आत्मा है, ऐसा आनंद का अनुभव ज्ञान ज्योति प्रकट वस्तु शक्ति रूप है तो ज्ञान है ही, आनंद आदि शक्ति रूप तो है ही, ध्रुव त्रिकाल अंत उसने ज्ञान ज्योति पर्याय में अवस्था में आनंद सहित ज्ञान का स्वसंवेदन भान होना वो प्रथम सम्यक दर्शन कहने में आता है। ये सम्यक दर्शन सहित मुनि कैसा होता है उसकी बात चलती है, उसको इच्छा विमूर्धन होता है, स्वरूप की परिणति विकराग होती है, इच्छा विमूर्धन होता है, शरीर नग्न होता है, और उसको भोजन किस प्रकार का है वो चलते हैं। एक बार भोजन आया, एक बार भोजन मुनि को होता है, दो बार ले तो मुनि का वहां रहते योग से भ्रष्ट होता है, अपना व्यापार जो आनंद का है योग से भ्रष्ट होता है, समझ में आया। ऐसी स्थिति मुनिपना की है, ऐसी भगवान ने देखी है, मुनि पोते कहते हैं हम पण यथानुभूत मार्ग हम जैसे हैं ऐसे अनुभव में आत्मा है, ज्ञान है, आनंद है, पर्याय में याद है, क्या मुनि कैसा है विधि उस हमारा में वर्ती है वो तुमको कहते हैं, समझ में आया। तो एक बटन दो बार आदि हार लेने से राग की अनुराग का प्रियता विशेष प्रकट होती है, उसमें हिंसा होती है किसकी अपनी परिचित तो हो न उसी साथ में, मतने व्यवहार आर करने से हिंसा होती आत्मा की, हम कहते हैं मुनि तो ऐसा होता मारा जाए पीछे अजी आई एक बार एक बार बस अरे दीजिए एक एक बार चल अरे अरे आए अरे अपूर्ण उदर आर अरे दूसरा बोलाया कल दूसरा नहीं आया था, कल तो एक भोजन एक बार आया एक मिनट
एक बार हाथ बस दूसरा बार आरोका नहीं उनको कभी आया। अरे अपूर्ण उदर आहार युग कहा है, पेट भर के पानी आर लेते नहीं मुनि। भूख लागे तो क्या है तो युग की व्याज भी आहार तो उसको कहते हैं अपूर्ण आहार। देखो पूरा पेट न भर कर ऊन उधर करना है, नीचे है नोट में, ऐसी स्थिति है उसकी दशा। पानी से पेट भर दे, आहार से भर दे तो योग नष्ट होता है। भाई बात है, समझ में आया। विकरागी मुनि ऐसा होता है और वो मोक्ष का कारण है। खरे खर ये दशा बिना मोक्ष होती नहीं। समझ में आया क्या कहते? देखो अपूर्ण आहार अपूर्ण उदर पेट में पूर्ण नहीं भर दे ऐसा आहार युक्त आहार को व्याज भी आहार कहते हैं। कहने में आता क्योंकि वही प्रतिहत योग रहित है। अपूर्ण पूर्ण उदर न भरना कोई धर्मी का धर्म योग जो है उसका नाश नहीं होता, उसका नाम अपूर्ण उदर कहने में आज प्रतिहत योग रहित नाश योग रहित इतना व्यापार है। जो पेट भर के ले तो योग नाश होता है। अपनी स्वरूप की दशा प्रमाद आवास आदि राज आदि शुभ होता भाई। देखो प्रतिहत हनित न शुका हो विघ्न को प्राप्त, प्रतिहत विघ्न को प्राप्त योग ऐसा योग रहित अपूर्ण आहार हो तो नहीं कर पूर्ण आहार युक्त आहार नहीं। पेट भर के आहार खाए तो युक्त व्याजबी मुनि का आहार है नहीं। वह निमित्त लिखित दो प्रकार सिद्ध होता है। पूर्णोद्ध आहार प्रतिहत योग वाला होने से पेट भर के आहार पानी समझ में आया। हार में आ रहे हो, हार में पानी आया नहीं आ रहे असम आर पानी असम पानी खाई नहीं खाई औषध जैसे ले ली औषध औषध होता है ना तो वो भी कोई मीठा औषध हो मीठा विशेष ले लिए फिर पेट भर के ऐसा आता है ना टोकरा कहते हैं क्या नारियल नारियल टोकरा तो उसका भी औषध होता है। वो तो औषध मीठा बहुत है तो रोटी में बदले औषध विशेष परमात्म प्रकाश में देखा है कि जो दवा खातर थी उसका ही अजीर्ण कर देते है। वैजराज कहीं गया वही लाया है न तुम चालू जाओ परमात्म प्रकाश में मुनि को औषध कोई दे पर उसकी इसी को चीज हो टोकरा टोकरा उसका बनाते हैं निशान ऐसी कोई चीज बना मीठी तो उसका भी अजीर्ण कर दे विशेष ले ले तो अजीर्ण वो भी पूर्णोदय हो जाता है। वो भी मुनि की योग्यता से रहता है हम कहते हैं। समझ में आया पूर्ण उदाहर प्रत्येक योग वाला होने से पूर्ण एक पूर्ण पेट भरने से आत्मा तो आहार पानी औसर सब आया। प्रतिहत नाम नाश योग वाला होने से प्रथम हिंसा यत्न होने से हिंसा ना स्थान है आत्मा में राग की तीव्र होती है तो हिंसा आत्मा की होती है पर्याय में भाई मारे भाई। समझ में आया युग का योग नहीं ये आहार व्याजी नहीं। और पूर्णोदर आहार करने वाला प्रतिहत योग वाला होने से योगी का नहीं योगी का नहीं युक्त नहीं योगी का नहीं आत्मा आना को आनंद स्वरूप उसके अनुभव में जो साधन करते हैं मुनि की दिशा में उसको पूर्णोदर आहार हीन योग वाला होने से नष्ट योग वाला होने से योग्य का आहार नहीं संतों का आहार नहीं। भोग खेचू
बहुत खेचा खेचता कितनी करते आता है भाई, वस्तु की ऐसी स्थिति है समझ में आया। प्रतिहत हनित नष्ट रुका हुआ विघ्न को प्राप्त है ना, रुका हुआ विघ्न को प्राप्त समझ में आया। ये वो चित्रित वर्ण मुनिपणा के देखा था समझ रहे। अरे मुनि दो दो तीन बार खाए, हवारे खाए, बपोरे खाए, हाजे खाए, अरे कैरी बेरी मोटाणु तो बटका बपोरे पुन ले कटका ले हैं भाई। अरे बाबा ये मुनि का तो है नहीं, अब उसको तो ज्ञानी मिथ्या दृष्टि कहते हैं, ये भी बात है भाई। मुनिपणा है नहीं ना, मुनिपणा मानते है नल भाई मुनिपणा की स्थिति परमेश्वर विकराग केवल ज्ञानी कहेगी। त्रिलोकनाथ तीर्थंकर दे परमात्मा ये केवल ज्ञान में भाषी है ऐसी कही बात आ है, दूसरे अपनी कल्पना से शास्त्र में कल्पना से साधुपणा की स्थिति बांधी है समझ में आया। साधु को वस्त्र खपेन वस्त्र होवन लोवार आहार में ये सब कल्पित बात मिथ्या दृष्टि होकर बनाया है, ये शास्त्र है नहीं, शास्त्र को शास्त्र है समझे। हाथ में भारी लगे समझ में आया। ओहो आनंद स्वरूप भगवान उसकी पूर्ण आनंदनी प्राप्ति का कारण जो चारित्र है, चारित्र की दशा तो ऐसी होती है समझ में आया। प्रतिहत योग वाला होने से योगिकार नहीं भोगिकार है वो, पेट भर के आर पानी ले भोगिकार योगिकार नहीं हम कहते हैं। अरे यथा लब्धार युक्त आ रहे क्या कहते हैं, जैसा मिले ऐसा ले लेना भिक्षा में, क्योंकि यार विशेष प्रियता स्वरूप अनुराग से सुन है यथा लब्धार समझे न, जैसा मिल जाए वैसा लेना, इस नाम यथा लब्धार। यथा लब्धार व्याज भी आ रहे क्योंकि विशेष प्रियता स्वरूप अनुराग से सुन है, और यथा लब्धार जैसा मिल जाए वैसा नहीं किंतु अपनी पसंदगी का आहार। चलो भाई आज ग्रस्त ने घरे भिक्षा में थे चाहिए आया कि आर पान सारा मिलेगा लगन हो क्या प्रसन्न लड्डू बड्डू हो जलेबी हो ऐसी आया। ओहो कहते हैं अयथा लब्धहार विशेष प्रियता स्वरूप अनुराग से सेवन किया जाता है, इसलिए अत्यंत हिंसाती किया जाता है, अत्यंत हिंसा यत्न किया जाता हुआ कि योग नहीं कि युक्तहार नहीं समझ में आया। जैसे मिला तक नहीं ऐसा सारा यहाँ यहाँ वो घर में क्या पेड़ी है, वो घर में पुडला बना है, वो घर में कायम लड्डू बनते हैं, तो चलो क्या समझ में आया। यथा लब्धार नहीं कि योगी का आहार नहीं कि भोगी का आहार है। हाँ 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 शांति भाई, शांति भाई भाई नौकरी छोड़ी दीजिए। हाँ मेरे ठीक है, मफत में हैरान खपत महापुर का नाम नौकरी छोड़ी दीदी
अभ्यास होने पगार बाल ब्रह्मचारी है, नौकरी छोड़ दिया है, ब्रंत लेता नहीं है, तुम है ब्रह्मचारी। को समझ में आया तुम प्रतिज्ञा ले जा रहे आए तो कहते आए कहते हैं कि अयथा लब्ध प्रसंगी का प्रसंग के समय नीचे अर्थ बहुत फर्क समझे हैं प्रसंग की स्वेच्छा लब्ध इच्छा प्रमाण कहीं मले ऐसे जाना ऐसे लेना ऐसा लेकर आना कि खाना बिल्कुल योग ग्रस्त होता है। हाँ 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 समझ में आया ये तो साधु ने कहता भाई क्या अच्छा ना करता भी क्या हमें काली माता के मैंने तो जरूर हो तो मैं उमरवा में कई दिन का आज भजियां खावा तो भजियां चली गई थी मणिलाल जी था बरवाला में मणिलाल जी पीछे आया था काली तो हमने तो मैं नहीं बस आपने कहीं खबर न मिले जैन धर्म सिंह से द्वारा में पड़े अचानक ठीक है हमारे तो हार जो है मैंने कई दिन और पिता ने कहा भजियां भजियां सुन पकौड़ी सांस को भजिया करे तो कही दिए गाना भाई ने कहना एम करी ना कहता कौन जाने पर आई कोई बना रहे एम करी मने हंबावता हो कई वक्त तर्क मैंने उठेलो नहीं एम करी ना कहीं बना रहे एम के आई कोई नहीं बनावता नहीं हमारे तो घर 30 मानस होते हमारे घर एक गरीब सब रसोई तैयार मिलती थी निर्दोष तो आऊ कह रहे साधु नहीं तो कहते नग्न मुनि होता है दिगंबर हो वस्त्र रहित हो अच्छा भी मूल गुण हो वितराग प्रणति हो उसको भी आहार ऐसा होता दूसरा तो कोई मुनि है ही नहीं उसको मुनि मानना तो अज्ञान है वो फिर पार निकल जाते बिल्कुल समझते लाल रंग से कहने को जहर खाई सच रहे समझते थे समझते रहे थे क्या है साधन करते हो जैसी उसकी युक्ता प्रमाण समय प्रमाण करना उसका नाम समय भरते सावधान जरूरत करे समय भरते साधन क्या पाया हाल तो रुकी है एक हो तरण काल मा परमार्थ का बन गए हाँ लो मार गुण आचार्य झंझमना रहने जाना इतना स्पष्ट करीने स्पष्ट बताते मार्ग तो ऐसा है भगवान साधु पद की दशा तो ऐसी अलौकिक है अपने में नहोल पल सके नहीं माइटी के विपरीत करना ऐसी बात है समझ में आया श्याम जैसे पाले इतना साधु पड़ा है ऐसा हो तो होता नहीं समझ में आया कहते हैं अयथा लब्ध आहार का सेवन करने वाला विशेष प्रियता स्वरूप विशेष राग है भूमिका के योग राग विकल्प साधारण ऐसा नहीं उसको एक बार आ भूमिका के विकल्प साधारण ऐसा नहीं उसको वृद्धि आरंभ हुई पसंदगी का आहार आया शीरा मले ऐसा मिले ऐसी कल्पना की नरम हो तो यथा लब्ध आहार हो नरम तो शरीर जड़ है उसमें क्या है इसकी अवस्था होने वाली हो रहेगी जो मार्ग है वो थे परमात्मा ऐसे विरुद्ध जो कल्पित किया है शास्त्र में वो शास्त्र शास्त्र ही शास्त्र नहीं है शस्त्र है तो विरुद्ध है अरे मुनि को ना ऐसा कपड़ा रखे पात्र रखे दो दो तीन बार आर ली और सोए आठ आठ कलाक मुनि जैसा आया मुनि को तो 5 सेकंड के अंदर नींद आती है पिछली रात्रि क्या कहते हैं
इनकी बात है ना वो सरदारा ने रात्रि में थोड़ा एक बड़ी पाचा जाग जाए बड़ी पाचा जाग जाए केवल ज्ञान नु कारण साक्षात परमानंद मूर्ति ने प्रकट करने हेतु दशा तो हाँ गंधर्व द्वारा वंदनी कहे गंधर मोल सब कारण नमस्कार करते दारू जैसी स्थिति ऐसी जाननी चाहिए उन्हीं अधिक वो विपरीत उससे माने तो मिथ्या तो लग जाएगा उसको ऐसी बात है समझ में आया अधिक प्रियता अनुराग के कारण द्वारा सेवन करने वाला होने से ये आहार योगी का नहीं योगी नो नहीं युक्त हार नहीं अन योगी ना नहीं दो बात करते हैं कि ब्याज भी हार नहीं योगी का नहीं भोगी का समझ रहे और बोलो हाँ भी उसको नकल के तन हाँ भी होना पूछा है जोर में तुम भिक्षाचरण से हार युक्त हार है भिक्षा लेना जाना वो युक्त हार है आर में समझे क्योंकि भाई आरम शून्य है और भिक्षाचरण भिक्षाचरण भाई आर में आरम का संभव होने से लो तुम्हारे बच्चे बनी बना हो क्या हमारी घर ऐसा बनाओ ये हिना पानी बनाओ हिना पानी बनाओ मौसम भी बनाओ तेरी का रस निकालो हमारी घर तुम्हारे क्या ये तो भिक्षाचरण नहीं है, है? ऐसा नग्न शरीर एक मोर पीछी कमंडल आहा राजकुमार हो आठ वर्ष में राजकुमार हो ये जंगल में से चाल आता है सुंदर शरीर हो मणि रतन पोतली जैसा शिक्षा मिले मिले घरे जाएंगे मेरे पनंग में पड़ते थे मच्छरदानी रखते थे और सिपाही पुलिस खमानदा था ये राजकुमार भी आठ वर्ष की उम्र में आठ वर्ष हो शास्त्र तो कहते हैं सवा नौ महीना पेटना सवा सात वर्ष का बाय आठ वर्ष से केवल जन्म होता है उस सवाल में पेट में है ना वो अहिंसा और आयुष है ना ये हाँ बहु का आयुष है आठ वर्ष में चावल को भी हो जाता है सवा नौ महीना सही गर्भ में आया ना ये सवा नौ महीना बाद में सवा सात वर्ष आठ वर्ष से केवल जन्म हो जाए आठ वर्ष से मुनिपणा भाव लिंग आ कहते हैं कि वितरण दिशा हो जाए हाँ हाँ काल ना काले पलंग में पड़ते हो हाथी ने खुदे चलते हो धने धीमे जी की रक्षा हमार छोड़कर ऐसे सब भरे सब भरता अंतर वितराग दिशा है आनंद कंध का प्रगत का अनुभव सबके साथ में हजारों बार आते हैं कि नन पीछी से मोर पीछे कमल में थोड़ा जंगल में सिंह जब चलाता हो कोई की दरकार नहीं समझ में आया एवं से बापा भाई नहीं पहुंच आई थे एने भगवान मुनि कहे थे परमेश्वर गंधर्व तीर्थंकर सर्व आया पिछाण तो कर पड़े कि नहीं यही काम जो है जय नारायण बधाने जैसे हो ऐसा और भिक्षाचरण से आहार में आरंभ का संभव होने से हिंसायत हिंसा आय तत्व स्थान हिंसा का स्थान है बनावा ने कहीं कहे अरे बनाया हो तो अनुभव वो भी भिक्षाचरी नहीं समझ में आया
उसके माटे बनाया हो अने ले तो दिशा कर नहीं ऐसे आहार के सेवन में अंतरंग शुद्धि व्यक्त होती है देखो है ना। ऐसे आहार हिंसायत नहीं यार युक्त आहार नहीं ऐसे आहार सेवन में सहज मिला हो भिक्षा करने जो कोई रोटी मिले दाल मिले साकी अकेला मिले दूसरे कोई न मिले कोई वस्तान में उनको बनाया उसके नाते बनाया तो सब रोटी होती है दाल भात साग उनसे कोई जही चढ़े क्या रोटी आदि साग खलास होती है खलास हो गई एक किला साक हो साख क्या कहते हैं साकी मिले एक तो साख ने जल दो ही मिले एकली रोटी ने जल मिले काके न मिले एक भगवान एकला शरीर में रस डालो तो विष्णुदेव भगवान को बस रोटी ने तुम कुछ यथा लब्ध भिक्षा करने से मिला है समझ में आया। जो आ साधु पद उसको कहते हैं परमात्मा उसके विरोध जो हो है वो तो साधु है नहीं तो आहार योगी का नहीं भिक्षा करने शिवाय कोई को कहे तो ऐसा हो तो ठीक मेरे रोग है बहुत गर्मी है तो थोड़ा मौसमी का रस हो तो ऐसा इशारा कर दे भिक्षाकर है भिक्षाकर है दिन का आहार युक्त आहार है आज दिवस में एक बार लेना दिवस में भी दो बार नहीं दो दिन का आहार युक्त आहार है क्योंकि भाई भली भांति देखा जा सकता है दिवस में देखा जा सकता है जीव है कीड़ी कोई मकोड़ा कोई वनस्पति का अंगन कटका टुकड़ा हो अनाज में कच्चा वनस्पति नीलोत्री कहते हैं हरी का है उसका टुकड़ा भी हो तो संजीव है उसमें तो दाल में हुआ पीछे पड़ गया हो रोटी में ऐसे तैयार हुआ पीछे ऊपर पड़ गया हो तो नजर दिवस में नजर पड़े वो नहीं रोटी देते हैं उसमें कटकी रही हो कच्ची जीव है असंग जीव है खंड नहीं कटकी वो कटकी का कहता है टुकड़ा वनस्पति का टुकड़ा कंकड़ वो तो पत्थर उसकी बात नहीं है तो अपने जीव की साथ बात ये कंदरी जीव है ना वो टुकड़ा इतना गुवार नहीं कहते गुवार क्या कहते हैं गुवार का साथ नहीं होता है गवार खड़ी उसको साफ करना इतनी कटकी पड़ती है ना पड़ी है ना तो उठते उठते कोई रोटी में पड़ गई कोई दाल में पड़ गई दाल पानी में पड़ गई यानी पानी देने को आया क्या वो कटकी देखती दिवस में देखने ना था दातार को भी खबर नहीं है ऐसा कोई गुआर ऐसे करते हैं गुआ घीसपुरा होता है घीसपुरा नहीं सूर्या सूर्या ऐसा होता है शरीर से ऐसे करते करते तो पानी में पड़ गया पानी में सूर्या सूर्या बस पड़ गया हो तो दिल से नजर पड़ेगा पानी देते हैं और टुकड़े बढ़िया मन बोले तो नहीं हाँ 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 एक कटको इतना है तो असंग जीव है कच्चा दाना हो कच्चा लीलोत्री का दाना हो ना तो ज्वार बाजरा आता है ना कच्चा पोंक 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 क्या कहते हैं पोंक करते हैं करके खाते तो कच्चा दाना हो उसमें असंग जीव है एक दाना भी कहीं पानी ना गया तो जीव से नजर में पड़े रात्रि को खबर ना के दिन का आर हो रात्रि को आर होता ऐसी बात है भैया पृथ्वी पानी अग्नि वायु वनस्पति पांचों केंद्रीय जीव है केंद्रीय जीव है केंद्रीय जीव का इतना टुकड़ा भी असंग जीव है तो जीव से देखने में हमें तो ऐसी भिक्षा बहुत की है ना हमको ये टुकड़ा इतना हो तो हम लेते नहीं ऐसी भिक्षा बहुत 15 वर्ष दिया समय के जाते हो टुकड़ा इतना पड़ा हो जमीन ऊपर निर्दोष आहार हो क्या ग्रस्त मोटा 5-5 लाख 10 लाख
उससे वो टुकड़ा दिखते थे कब जो आ जाए कहा खलास वो घर आर नहीं भाई कपाई सा नदान हुआ कपाई सा समझते हाँ कपाई सा समझते वो कपास लग है मैं समझ गया वो कपास में नहीं इसमें वो भी जीव है उसमें ये जीव है वो भी क्या पड़ा हो पानी में पड़ा हो देखे खलास मुंह नजरे देखे ले नहीं अच्छी बात है भाई नौ कोटि संत्याग है इनका का करना नहीं कराना नहीं करना अनुमोदना नहीं मन वचन ने गया है ऐसी बात ना देखो दिन का युक्तार है क्योंकि भली भांति देखा जा सकता है तो खा दिला दे उसमें भी कोई पड़ी जो लीलोतरी हरी का एक टुकड़ा रह गया उसके बाहर से पर कच्चा आया जिनका युक्त आहार वही भली भांति देखा जा सकता है और यो दिन के अतिरिक्त समय में आहार भली भांति नहीं देखा जा सकता इसलिए उसकी हिंसा अनुष्ठान अनिवार्य होने से आहार योग्य नहीं रात्रि संध्या आदि में आहार लेना वो योग्य ऐसे आहार के सेवन में अंतरंग अशुद्धि व्यक्त होने से ये तो अशुद्धि प्रकट दिखते हैं तो रात्र खाए के साधु नाम धरा है ना बाबा ने रात्र खाए आया कन्मू खाए ऐसा खाए लिलोत्री लिलोत्री नाम हरी का खाए जमरुख खाया जमरुख नहीं होता जमरुख कहते राम खाओ वो भी रात्र खाए वो साधु नहीं एम कहते परमेश्वर ने आज्ञा में नहीं वो आज्ञा बार आज्ञा में है आया पीछे रस की अपेक्षा रहित आहार युक्त आहार है आरो आहार मिले मौसमी का आरोप गर्मी है गर्मी का दिन है सारा दिन निकालना है 24 घंटा सवार में कल 10 बजे आहार मिलेगा तो मौसमी का रस हो शेरड़ी का रस हो गन्ना का ऐसा कैरी का रस हो चीजें क्या है कोई ठंडी चीज अदरक अदरक का रस हो नारंगी अंगूर अंगूर डालियां होते हैं ना अनार उसका रस हो ये अपेक्षा हुई गर्मी नहीं गर्मी रसनी अपेक्षा से रहित आहार युक्त आहार है वही अंतरंग शुद्धि से सुंदर है रूस की अपेक्षा से युक्त आहार अंतरंग शुद्धि के द्वारा अत्यंत हिस्सा यत्न किया जाता हुआ योग नहीं आहार ऐसी रस की अपेक्षा रखे बात है ना यहाँ रस क्या खिलावा में साधु में आपे रस तो वही तो खाता दाल दादर पीन लेता हो रस को तैयार करी ने लाया हो मौसमी अनार ऐसा सब उद्देशित में सब दूषित है आया ये रत्नीय अपेक्षा वाला ये व्याजी आहार हिंसा का स्थान है और रस की अपेक्षा उसका सेवन करने वाला अंतरंग शुद्धि पुरुषों में करता है रसना अपेक्षा रखकर जो सेवन कर रसना पीते हैं ये आहार योगी का नहीं आया घरे जाकर तो ले नहीं है तो क्या भोजन है ना तो पात्र नहीं है उसको ले लेके घर घर के घेर जाए ये तो साधु को कुसाधु माने तो मिथ्या कुसाधु को साधु माने तो मीठा जैसा गड़िया बोल जाते हैं सर गड़िया समझे नहीं बात है भान मनो कारण
नहीं तो परमेश्वर वितराग देव केवल ज्ञानी एम कहते हैं कि रस की अपेक्षा वाला का सेवन करने वाला अशुद्धि अंतर में अशुद्धि मैल है, इसलिए योगी नहीं, ये योगी का कारण है। घी वगैरह भी जाती है, सब सब घी आता है, कुछ सिखा घी तेल रस आते रस की जी चीज अपने खास कर मीठी लिबल है, रस है तो घी मिले तो ठीक, ऐसा तेल मिले तो ठीक, ऐसा हाँ जा मिलेगा ऐसा है ले लेते आ जाए तो आ जाओ, तो अपेक्षा रहे उसमें कि इतना तेल हो तो ठीक, इतना घी हो तो ठीक, इतना रस हो तो उसमें ठीक। हाँ योगी का नहीं चिल्ला बोल रहे, एक मधुमास रहित आहार योग का आ रहा है, उसके हिंसा यत्न का अभाव है, तो साथ ले लिया है मधुमास, मधुमास तो होता है नहीं, संकुचित तो होता है नहीं, पहले से होता नहीं, भक्ष न्याय ऐसा तो छोटे नुकसान भी होता नहीं, हमने दर्शन में भी मांस बारू ऐसे होता है, ऐसे आहार के सेवन में अंतरंग शुद्धि व्यक्त होने से आहार युक्त योगी का नहीं। यहाँ मधुमास निशायतन का उपलक्षण है, इसलिए मधु उपलक्षण इतने सब ले लेना है, मधुमास रहित आहार युक्त आहार है, इस कथन से समझना चाहिए समास हिंसायतन सन्न आहार युक्त आहार है, जिसमें जरी पर आहार की हिंसा राग आता है कि पर में हिंसा एकंद्री के आदि होती है, ये सब युक्त का आहार नहीं, योगी का आहार जो उन्नति होगी। आज नो स्वाध्याय यहाँ सुधी राखिये छे, 229 मी गाथा नो विस्तार पूरो थयो। अभी सुखधाम बोलिए।